औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज गुलाम सिंह भाई के पास दोबारा आया हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह वीआईपी क्वालिटी के जानवर नज़र आ रहे हैं, एक से एक। 2025 की कुर्बानी के लिए भी शौकिया गब्बन दूध वाली। और आज तो एक जानवर ऐसा नज़र आ रहा है कि देखने वाले भी देखेंगे ये है क्या। तो इंशाल्लाह शुरू करते हैं अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करते हैं। वीडियो पूरा देखा करें और डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान की लोकेशन से बचें। आजकल वहाँ की वीडियो किसी और की होती है, वो लोग लगाकर अपने दूसरों के पैसे ऐसे अकाउंट में मंगा के लगा देते हैं। तो खुदा अपने बच्चों की मेहनत किसी और के हवाले मत करें। तो शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो आज माशाल्लाह गुलाम सिंह भाई के पास आए तो हेवी वज़न पटेरा बकरा आया है माशाल्लाह, जिसका वज़न देखें ये बिल्कुल ही लड़का खड़ा हो उसके हूबहू वहाँ तक आ रहा है। दोस्तों माशाल्लाह गर्दन की ऊंचाई, कानों की बट्टी। तो गुलाम सिंह भाई इसके दांत कितने? और दांतों में 6 फुल मस्ती में माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों ये गुलाम सिंह भाई खड़े हैं, उसके समझो बाजुओं से भी ऊपर चले गया, समझो ये सर से बराबर आ गया। दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये गुलाम सिंह भाई ये दांतों में 6 आ गया है। तो ये शौकीनों को शौक कराना है। आज रेट ऐसा बताएं कि दिल खुश हो जाए। ऐसी चीजें कदरदान लेगा वो खुद भी फोन करे। यार कदर वाले हैं, मगर इंसाफ किसी के साथ हो तो कदर वाले हैं यार। पे आ जाए, ऑन कॉल आ जाए। अच्छा ऑन कॉल है ये भाई, ये ऑन कॉल है। जो भी दोस्त लेना चाहे तो ये है कि ऑन कॉल है। शौकीन जल्द से जल्द रब्ता करें। माशाल्लाह फुल पटेरा बकरा, जंबो साइज, वीआईपी पटेरा, कानों की पट्टी और माशाल्लाह हर चीज़ में ओके, फुल मस्ती में। दोस्तों देखें माशाल्लाह। ब्लैक का खस्सी है। अच्छा खस्सी है, ब्लैक का। ओए ओए ये तो समझो मज़ा आ गया। दोस्तों हाथ का खस्सी है और है भी ऑन कॉल है। तो बस मौका नहीं ये गवाएं और ये बकरा मंगाएं। ये हाथ का खस्सी गुलाम सिंह भाई ज़रा देखें यार, यकीन करो दिल खुश हो गया आज। गर्दन की ऊंचाई देखें दोस्तों यार, ये देखें ये बच्चा तो बनेगा। दोस्तों ये ऐसे फार्म वालों को दे जिसका नामी गिराम फार्म हो। और आजकल जो पलाई वाले चल रहे हैं ना नामी गिरामी, यकीन करो एक अच्छा खासे पलाई वालों को दे दो, 8,000 रुपये महीने ले लेते हैं। मगर दोस्तों यार यकीन करो दिल खुश हो गया आज गुलाम सिंह भाई। ये देखें ओए ओए। तो ये ऑन कॉल है, समझो ऑन कॉल है। दोस्तों जिसको भी चाहिए तो गुलाम सिंह भाई से जल्द रब्ता करें, स्क्रीन पर नंबर लिखा होगा। तो मज़ीद देखते हैं शौक और कर। आज एक ऐसा जानवर भी आया, ऐसा गुलाम सिंह भाई चीज़ लाई है कि देख कर दिल खुश हो जाएगा। ऐसा हो चीज़ भी दिखाएंगे इंशाल्लाह। तो आखिर में देखते हैं। तो फिलहाल देखते हैं और मज़ीद शौक क्या करा रहे हैं। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह गुलाबी का कलेक्शन भी मौजूद है गुलाम सिंह भाई के पास। माशाल्लाह हर क्वालिटी हर जानवर यहाँ पे मिलते हैं माशाल्लाह। फैंसी बोले 2025 की कुर्बानी बिल्कुल ही चड्डे पे आ रही। दोस्तों दांतों में कितने? 2 दांत पहले बच्चे पे दे रही। दोस्तों पहला बच्चा दे रही है, चड्डा कंप्लीट समझो आने वाला तकरीबन मेरे ख्याल से 1.25 महीना इस तरह 1.5 महीना निकालेगी। और बच्चे के झालर देखें यार, कान छोड़े वाला ये देख लें दोस्तों, कानों की पट्टियाँ देखें, ज़मीन में लटकने वाले कान है। दोस्तों दांतों में बच्चा कितना हो गई? 6 दांत फुल मस्ती में। अच्छा दोनों की डिमांड भी बताएं ताकि एक ही घर में चले जाए, और अकेला बकरे का भी बताएं। अलग अलग बकरे के 70 जी, बकरी का अलग से 65,000 और दोनों के 2,20,000। दोस्तों 2,20,000 अगर अलग से कोई लगा बकरी 65,000। ये देख ले दोस्तों, पहला बच्चा दे रही 2 दांत और बच्चा देखें दोस्तों यार, झालर देखें बच्चे की, कानों की पट्टियाँ देखें, हर चीज़ में पूरा है दोस्तों माशाल्लाह। नकुल चेक करें दोस्तों। और ये चड्डे पे आ गई दोस्तों, पहला बच्चा दे रही है, तकरीबन चड्डा मामूली चड्डे पे आ गई है। तो मज़ीद और चड्डा बनाएगी दोस्तों। तो 2,20,000 में जोड़ा है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए तो इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। जी दोस्तों तो माशाल्लाह माशाल्लाह लड़ाई वाले दुम्बे भी आज कलेक्शन आ गया। दोनों जोड़ी बच्चे हैं माशाल्लाह। 2025 की कुर्बानी के लिए भी हैं, फार्म की रौनक के लिए भी दोस्तों वीआईपी कलेक्शन है। किसी दोस्त को चाहिए। दांतों में खीरा गुलाम सिंह भाई, ये वाला खीरा है जी, ये 2 दांत, ये 2 दांत है दोस्तों, ये क्लियर 2 दांत हो गया। और ये माशाल्लाह लड़ाई वाले दुम्बे हैं। ये काफ़ी दोस्त की फरमाइशें भी है दोस्तों, ऐसे दुम्बे लाओ ऐसे लाओ। तो आज गुलाम सिंह भाई ले आया है। अभी इनकी डिमांड भी पूछते हैं कि क्या डिमांड देने वाले कर रहे हो करना, ताकि लोगों की कुर्बानी भी आसान हो जाए और शौक का शौक भी पूरा हो जाए। दोनों के 1.5 लाख रुपये दोस्तों माशाल्लाह। जिस्म देखें, पीछे से सिंग दिखाएं, चक्की दिखाएं, हर चीज़ में ओके हैं दोस्तों माशाल्लाह। खूर दुम्बे हैं दोस्तों, वीआईपी झगड़े वाले लड़ाई वाले माशाल्लाह माशाल्लाह। दोस्तों चक्कियाँ देखें, सींग देखें, सींगों की खूबसूरती गुलाबी सींगों में, 1-2 दांत, एक 8-9 महीने का होगा,
माशाल्लाह माशाल्लाह। तो दोनों को 1.5 लाख रुपये हैं दोस्तों। जो कमी पेशी है वो गुलाम सिंह भाई थोड़ी मोहब्बत आप लोगों के साथ कर लेगा इंशाल्लाह, मगर चीज़ का कदर करें। महंगाई सस्ता ही अल्लाह के हाथ में, मगर चीज़ का कदर करें दोस्तों। जिसको अल्लाह ने दिया है वही लेगा दोस्तों, क्योंकि ये चीज़ ही ऐसी है। तो मज़ीद देखते हैं और गुलाम सिंह भाई शौक क्या करा रहे हैं। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह, ये है मरकज़ गुलाम सिंह भाई जो ही ना, ये फैंसी माल के मरकज़ है दोस्तों माशाल्लाह। जो VIP क्वालिटी के फैंसी बच्चे लाता है, नए नए चीज़ें लाता है, समझो ये बड़े बड़े अल्लाह ताला ने जिसको साहिब हैसियत किया है उनका शौक़ है वरा लिए। अपने बच्चों के लिए शौक़ के लिए ले, फार्म की रौनक के लिए ले, कुर्बानी के लिए ले, जिस मकसद के लिए भी लें। अच्छा ये नरम आती है क्या? ये दोनों नारे अख्तर भाई, ये ब्लैक वाला 2 दांत हो चुका है, ये खीरा ये कोडू में। हाँ ये हाइट फुल हाइट है अंदर एक। अच्छा ये कोटू में है। कोडू में जरा दांत खोले इसका, ये देख लें। लोग बोलते हैं ये छोटे हैं ना, मगर ये कद ये उठाए। यकीन करो दोस्तों उसका चेहरा तो देखे, ये देखें। खूबसूरती देखे दोस्तों। यकीन करो ये इंग्लिश है, पूरा इंग्लिश है दोस्तों। ये चंबा है, देखे दोस्तों बिल्कुल 0 साइज में। ये 8 महीने का है। ये 8 महीने का है, 2025 का समझो। ये भी कलेक्शन है दोस्तों, किसी को चाहिए तो इसके भी डिमांड पूछते हैं। दोनों की क्या डिमांड गुलाम सिंह भाई, क्या मोहब्बत वाली डिमांड होंगी? 70,000 दोनों के, दोनों दोनों के 70,000 होंगे दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। यकीन करो जिसको अल्लाह ने दिया है देर मत करें, ये चीज़ मंगाएं और अपना शौक़ भी पूरा करें। कुर्बानी की कुर्बानी, शौक़ का शौक़ माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। यकीन करो देखकर दिल खुश हो गया ऐसे जानवर दोस्तों। देखें इनका चेहरा तो देखें यार, फुल इंग्लिश। तो आइए मज़ीद देखते हैं और शौक़ क्या करा रहा है गुलाम सिंह भाई। यार यहाँ पे बंदा जब आता है तो अजीब अजीब चीज़ नज़र आती है एक चीज अख्तर भाई नायाब। यार। यकीन करो यहाँ पे जब बंदा आता है तो यकीन करो दिल खुश हो जाता है। लेने वालों का भी, ना लेने वालों को दिल खुश होता है। जो बाहर मुल्क से वीडियो देख रहे हैं यकीन करो दीदार करें बस। तो मज़ीद देखते हैं और शौक़ क्या करा रहा है गुलाम सिंह भाई। दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह, यहाँ पे देखें बकरियाँ भी आज कलेक्शन आ गया। मुंडी बकरी, ये मेरे ख्याल से राजनपुरी में नहीं, ये राजनपुरी में आई है, वो सिंध में आई ये सिंध में अबलग दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। दांतों में कितनी होगी? दादों में 4 6 की तरफ आ रही है। अच्छा ये गब्बन ने खा लिया क्या है? मालिक ने बोला 2 ढाई महीने की लगी हुई है, मगर हम खाली करके देंगे। बड़े थनों में बकरी बच्चे दिए हुए देंगे। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। बड़े बड़े थनों में बकरी पहले ही बच्चे दिए हुए दोस्तों, और दांतों में 4 6 6 की तरफ बिल्कुल खाली है। फिलहाल दूध नहीं है दोस्तों। मालिक ने बकौल, मालिक का गुलाम सिंह भाई का कौल बकौल के मालिक ने बोला 2 ढाई महीने की लगी हुई है, मगर हमारा खाली का सौदा है। तो दोनों का वो रेट बताएं, एक ही साथ घर पे चले जाए। 1,30,000 1,30,000 में जोड़ी भाई, 1,30,000 में जोड़ी है। किसी दोस्त को चाहिए इनके लिए भी रब्ता करें। खूबसूरती आपके सामने है, जानवर आपके सामने, जिससे चला फिरा के खिला पिला के फिर अपने पैसे दे देना, क्योंकि चीज़ आपके सामने माशाल्लाह अच्छी कैसी। ये नकुड़ चेक करें, छोटे मुँह वाली है झालर देखे, ये राजनपुरी में। बिल्कुल बिल्कुल। तो मज़ीद देखते हैं और यहाँ पे गुलाम सिंह भाई हर चीज़ का शौक़ करा रहे हैं यार। यकीन करो दिल खुश हो रहा है, देखने लेने वालों का भी दिल खुश और खाली दीदार करने वालों का भी दिल खुश होता है। तो मज़ीद देखते हैं। जिसका था इंतज़ार वो आ गया शाकर दोस्तों। इतना बड़ा लॉकडाउन मैंने नहीं देखा है दोस्तों, मंडियों में भी नहीं आता है दोस्तों। मैंने आज तक ऐसा लॉकडाउन नहीं देखा है दोस्तों। लालू खेड़ मंडी के अंदर मुझे भी अरसा हो गया दोस्तों। ये ऐसा लग रहा है जैसे कोई नकली खाल लगी हुई इसमें, यकीन करो दोस्तों। मगर ये दोस्तों जेनियल चीज़ है, जेनियल आया है, घर का पला हुआ है दोस्तों, किसी ने बेचा है। मगर ये दांतों में कितना होना चाहिए? दांत तो मेरे ख्याल से 6 तो होगा। खीरा है अभी तक यार, खीरा बच्चा है माशाल्लाह। इतना बड़ा साइज में खीरा यार। गुलाम सिंह भाई कहाँ से लाया ये देखो कमर देखो यार। ये यकीन करो गुलाम सिंह भाई आज तो मेरे को दिल पे लग गया। ये क्या चीज़ है, इतनी बड़ी कमर यार। तुम देखें असल क्वालिटी में, 1 नंबर लॉकडाउन है ये, असल है ये असल माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। यार आज तक मैंने लालू खेड़ अंदर ना, मैं क्या बोल रहा हूँ, मैंने आज तक, मैं अख्तर गोट फार्म खुद बात कर रहा हूँ कि आज तक मैंने ऐसा लॉकडाउन नहीं देखा है दोस्तों अपनी ज़िंदगी के अंदर। मैं भी मंडियाँ करता हूँ, मैं भी जाता रहता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने माल ऐसा ऐसा क्वालिटी में लाया, मगर ये चीज़ नहीं लाया। इसकी नाक देखें, सिंग देखें। अभी इसकी गुलाम सिंह भाई जितनी तारीफ हम लोग करें, इसका डिमांड ऐसा बताएं क्या है? सर भाई जो लेने वाला हो सेट पे है। अच्छा लो, ये ऑन कौन है ऑन भाई? ऑन कॉल जिसको भी चाहिए ऑन कॉल है ये माशाल्लाह दोस्तों। मगर दोस्तों यार अल्लाह पाक की तारीफ है, चीज़ की तारीफ है। ज़रा चाल चाहिए देखो, ऐसा लग रहा है जैसे नकली है यार। यकीन करो जैसा कोई सर्दी में सूटर पहना हुआ है यार, ऐसा लग रहा है किसी ने सूटर पहना हुआ है। तो यार यकीन करो दोस्तों ये तो एक अजीब तरीन लाया है गुलाम सिंह भाई यार, माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। और कीमत भी इसकी ऑन कॉल है
लाने वाले को सलाम है, ऐसा बेचने वाले को चैलेंज है। अगर किसी के पास होगा, जैसे मैं डायलॉग मारता हूँ, मैं खुद बोलता हूँ, ऐसा चीज़ कोई लाए इसको सलाम है दोस्तों। लाने वाले को सलाम, लाने वाले को, बेचने वाले को चैलेंज। अगर ऐसा कोई बेचे तो माशाल्लाह दोस्तों ऑन कॉल है, स्क्रीन पर नंबर लिखा हुआ है, जल्द से जल्द रब्ता करें और ऐसा तोहफा मंगाए अपने घर पे दोस्तों। तो आइए मज़ीद देखते हैं और यहाँ पे शौक क्या हो रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, देखें दोस्तों यार, खूबसूरती की हद हो गई दोस्तों माशाल्लाह। वीआईपी मुंडी अबलक ब्रांड में और वीआईपी माशाल्लाह ब्रांड में अबलक, दोनों तैयारी पे दोस्तों। तकरीबन 8 से 7 10 दिन, और ये भी मेरे ख्याल से 10 दिन निकालेगी, तकरीबन 10 दिन चड्डे पे आ गई है दोस्तों। अच्छा, दोनों का भी ऐसा रेट बताएं ताकि एक ही घर में चले जाए, और अलग से भी बता दें। दोनों का एक साथ होगा 1,10,000 जी। अलग से लेंगे तो ये 65,000 होगा भाई ये अलग से कोई भी लेगा 65,000 में। दांतों में कितनी है? ये 6 की तरफ, दांतों में 6 पे। ये वाली ये 4, ये 4, ये अलग से कितना बताया इसका? 45,000 दोस्तों। ये वाली 45,000 में होगी, ये अलग से कोई लेगा 65,000 में। चला जाने दे। ये देख लें दोस्तों माशाल्लाह। दोस्तों वीडियो जो देख रहे हो तो सब्सक्राइब भी लाजमी किया करें, लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आराम से मिले और इंशाल्लाह अच्छे अच्छे मशवरे आपको मिलें, ताकि फराटियों से बच सके। आपको इंशाल्लाह हर वीडियो में बताता रहता हूं ताकि लोग फराटी जिससे भी लेते वीडियो कॉल पर जानवर देखें। तो दोनों के 1,10,000 है, अलग से 65,000, परली वाली 45,000। तो मज़ीद देखते हैं यहाँ पे और शौक क्या हो रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, यहाँ पे एक तो वीआईपी पठ आई है लंबे कानों में, अबलक ब्रांड में, फुल तैयारी पे। खूबसूरती देखें चड्डे की माशाल्लाह दोस्तों, फुल तैयारी पे पहला बच्चा दे रही है। थन कंप्लीट आ गए। दांतों में कितने गुलाम सर भाई? दांतों में 4, पहला बच्चा दे रही है मेरे ख्याल से। ये देख लें दोस्तों, दांतों में 4, पहला बच्चा दे रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, अल्लाह ताला की तारीफ है दोस्तों। खूबसूरती आपके सामने। जब डिमांड पूछते हैं गुलाम सिंह भाई के क्या कर रहे हैं, इस नगीने की डिमांड देखते हैं क्या कर रहे हैं। लाख रुपए भाई, लाख रुपए की डिमांड है इसकी, मगर चीज़ आपके सामने है, खूबसूरती आपके सामने है। कानों की पट्टियाँ, चेहरा, जिस्म, दुम की उठान, हर चीज़ में ओके दोस्तों। घर की पली हुई पट्टे देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। झालर देखें दोस्तों, ज़रा उधर घुमाएं, उधर ले माशाल्लाह माशाल्लाह। सिर्फ और सिर्फ लाख रुपया, थोड़ी बहुत मोहब्बत हो जाएगी, थोड़ी बहुत कर लेंगे भाई, थोड़ी बहुत मोहब्बत हो जाएगी। किसी दोस्त को चाहिए तो इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। तो आइए मज़ीद देखते हैं और शौक यहाँ से क्या हो रहा है। जी दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह, देखें एक वीआईपी सिंगों वाला बच्चा आ गया है। ये गुलाम सर भाई कौन सी नस्ल का? ये गिलगित का नस्ल है। देखें सिंग देखें दोस्तों, ये दांतों में खीरा है, ये 4 दांत हो चुका और ये चीज देखा है लोगों को। ओए ओए दोस्तों, उसकी पट्टियाँ देखें जैसे रेलगाड़ी का पटड़ी बनी हुई, देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, दांतों में 4 है। तो गुलाम सिंह भाई इसका डिमांड भी ऐसा बताएं दिल खुश हो जाए। ये सेट घूमे 75,000 भाई, 75,000 हो जाएंगे। किसी दोस्त को चाहिए, गिलगती नस्ल माशाल्लाह। इसके सींगों का देखो, कलर देखें, और इसके निशान बने हुए जैसे कोई रेलगाड़ी की पटड़ी बनी हुई है दोस्तों। वीआईपी सिर्फ और सिर्फ 75,000 में। अच्छा, गिलगित की नस्ल से पहचान, ये समझो ये पट्टियाँ बनी हुई हैं, ये पट्टियाँ बनी हुई है जिस तरह मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे रेलगाड़ी की पटड़ी बनी है, बिल्कुल उसी तरह है दोस्तों। तो माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए 75,000 रुपये का है, मगर चीज़ का कदर करें दोस्तों। ये लाने वाले की सलाम होती है, वो चीज़ है दोस्तों। तो मज़ीद देखते हैं और क्या है, तो आइए देखते हैं। जी दोस्तों, तो कामौरी का कलेक्शन भी मौजूद है यहाँ पे गुलाम सिंह भाई के पास। खस्सी बकरे दोस्तों 2025 के तैयार वीआईपी, 2 दाना खीरे हैं ये। अच्छा, खीरे समझो 10-11 महीने के होंगे ये, तकरीबन 10-11 महीने के बच्चे हैं दोस्तों माशाल्लाह। इनका जिस्म दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये जिस्म देखें, हड्डी नज़र नहीं आ रही दोस्तों, पेट खाली है मगर हड्डी नज़र नहीं आ रही दोस्तों। तो गुलाम सिंह भाई वो रेट बताएं ताकि ये दोनों एक ही घर पे चले जाएं। दोनों का 1.5 लाख रुपए दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें माशाल्लाह माशाल्लाह। 2025 की कुर्बानी के लिए वीआईपी कलेक्शन 1.5 लाख रुपए। जो मोहब्बत का होगी गुलाम सिंह भाई आप लोगों से कर लेगा थोड़ी बहुत, जितने भी हो सके, क्योंकि ये है कि चीज़ का कदर करें। गोश्त के पैसे माशाल्लाह अच्छे खासे वजनी बच्चे हैं, तारीफ नहीं, एक एक चीज़ सामने है। गोश्त में तकरीबन अच्छा खासा गोश्त अभी भी है, 2200 रुपये किलो गोश्त जा रहा है। तो ये माशाल्लाह नस्ली बच्चे हैं। तो सिर्फ और सिर्फ कितने बताए? 1.5 लाख रुपये जोड़ी के। तो मज़ीद देखते हैं और शौक यहाँ से क्या हो रहा है, तो आइए देखते हैं। वाह जी वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों, यहाँ पे एक अबलग बच्चा आया है और ये समझो एक के साथ ये 2 फ्री।
अच्छा ये बकरा खस्सी आंडो क्या है? बकरा तू डाल कर देखा माशाल्लाह, जरा दिखाएं जरा खस्सी बकरा ब्लेड का खस्सी भाई, देखें दोस्तों, खस्सी बकरा है ब्लेड का। अच्छा VIP कलर में, डिमांड क्या है? 30,000 30,000 भाई, 30,000 डिमांड है। मगरिब का टाइम होने वाला, जल्दी जल्दी वीडियो बना रहे हैं। अभी इनके बाद एक ऐसी नस्ल दिखा रहा हूँ जो पाकिस्तान के अंदर, कराची के अंदर आपको नहीं मिलेगा दोस्तों। वो नस्ल आपको दिखा रहा हूँ इंशाल्लाह अनकरीब, तो अभी इंशाल्लाह उसका दीदार करें। ये 30,000 रुपये में किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता करें। जिसका था इंतज़ार वो आ गया शाकर दोस्तों। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये वो नस्ल है जो कराची पाकिस्तान में आपको नहीं मिलेगी। ओमान नस्ल, ओमानी कौन सी गुलाम हुसैन भाई? ओमानी नस्ल दोस्तों, माशाल्लाह माशाल्लाह। कान देखें, ये बैरूनी मुल्क की नस्लें दोस्तों। ये बच्चे ने अभी देखें, बिल्कुल बिल्कुल, जैसे जैसे ये हिरन खड़ी हुई देखें, ऐसा लग रहा है हिरन खड़ी है, मगर ये ओमानी नस्ल बकरे हैं। ऐसे बिल्कुल खीरे बच्चे हैं दोस्तों माशाल्लाह। 10 महीने का होगा, 8 महीने का होगा। अच्छा, ये पकड़ने में नहीं आ रहे हैं, हाथ में नहीं दे रहे हैं? छोड़ के दिखाएंगे। ओए होए होए। अच्छा, इनकी कीमत क्या है? कीमत है ऑन कॉल है क्या है भाई? ऑन कॉल कीमत है दोस्तों। जिसको भी चाहिए ओमानी नस्ल कराची में लाने वाले को सलाम। मैं तो बोलता पूरे पाकिस्तान में नहीं होगी ऐसी क्वालिटी दोस्तों। हम भी यूट्यूब देखते हैं, हम लोग वीडियो देखते हैं, बनाते हैं, मगर नहीं है दोस्तों, ऐसी चीज़ ओमान वाली नस्ल नहीं मिलती है दोस्तों। ये बैरूनी मुल्क की चीज़ें माशाल्लाह गुलाम हुसैन भाई लाए, और कीमत इनकी ऑन कॉल है। किसी दोस्त को चाहिए तो इनके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। VIP कलेक्शन आया हुआ है। ये वो फार्म है जहाँ पे हर क्वालिटी की, हर किस्म की जानवर आपको मिलते हैं इंशाल्लाह शौकीनों को। तो मज़ीद देखते हैं और शौक़ है या नहीं है? तो वीडियो का एंड हो गया दोस्तों। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे, आप लोगों को सदा आबाद रहे। मेरे चैनल को सपोर्ट करें, अल्लाह पाक आप लोगों का साया आपके बच्चों पे रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप लोगों पर रखें। बता